हेलो दोस्तों, कैसे हैं? सब ठीक है। मैं हूँ कोयत एवेन्यूज मॉल में। आज इतना ट्रैफिक है यहाँ पे, क्या बताएं। देख सकते हैं, ये जो गाड़ी है ना, थोड़ा सा भी नहीं चल रहा है आगे। इतना ट्रैफिक है, क्या बताएं। ये 4 नंबर रोड से एवेन्यूज आने में मेरे को 1 घंटा लग गया। इतना ट्रैफिक है, बहुत ट्रैफिक है आज, क्या बताएं। देख सकते, ये जो अंदर का रास्ता है, यहीं पे गाड़ी चल रहा है। जो बाहर का रास्ता है ना, देख सकते हैं, चलता ही नहीं है, जैसे कि खड़ा है। देख, वो टैक्सी वाले को देखो, जितना भी पीछे है ना, ऐसे ही बहुत आराम से चल रहा है। बहुत जाम है आज। ठीक है, देख सकते हैं।